Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Welcome to the online class of Freedom Academy. I am your teacher Ms. Vanya for subject Science, class 5. Today we are going to study the chapter Sound. As you know, हमारे पास 5 senses हैं. सेंस ऑफ साइट जिसकी मदद से हम लोग देखते हैं, सेंस ऑफ स्मेल जिसकी मदद से हम लोग सूंघते हैं, सेंस ऑफ टच जिसकी मदद से हम कोई भी चीज़ फील करते हैं कि वो हॉट है या कोल्ड है, सेंस ऑफ टेस्ट जिसकी मदद से हम किसी भी चीज़ को टेस्ट करके बताते हैं कि वो स्वीट है या सॉर है, और सेंस ऑफ हियरिंग जिसकी मदद से हम लोग सुनते हैं. नाउ व्हाट इज़ साउंड? साउंड इज़ अ टाइप ऑफ एनर्जी. जैसे कि हीट एनर्जी होती है जिसकी वजह से हमें कोई भी ऑब्जेक्ट गर्म फील हो रहा होता है, इसी तरीके से साउंड भी एक किस्म की एनर्जी है जिसकी मदद से हम लोग सुन पाते हैं. ये साउंड एनर्जी जितनी ज़्यादा होगी उतनी हमें लाउड आवाज़ आएगी और जितनी कम होगी उतनी हमें कम आवाज़ आएगी. जैसे कि एरोप्लेन की आवाज़ होती है बहुत लाउड, हमें दूर से भी आ रही होती है, इसलिए बिकॉज उसकी साउंड एनर्जी ज़्यादा है. इसी तरीके से जब हम विस्पर करते हैं तो हमें बहुत हल्की सी आवाज़ आती है. तो वो क्यों हल्की आवाज़ आ रही होती है? क्योंकि उसकी जो साउंड एनर्जी है वो कम है. अब जो ऐसी साउंड्स होती हैं जिनकी साउंड एनर्जी इतनी ज़्यादा कम हो जो हम सुन ही नहीं सकते, उनको हम इनऑडिबल साउंड्स कहते हैं. और जिनकी साउंड एनर्जी ज़्यादा हो इतनी कि हमें वो क्लियरली सुनाई दी जाए, उनको हम ऑडिबल साउंड्स कहते हैं. नाउ वी कैन मेक इनऑडिबल साउंड्स ऑडिबल, मतलब जो आवाज़ें इतनी हल्की हैं कि वो नॉर्मली ना सुनाई दी जाए, लेकिन कुछ वेज़ हैं जिनकी मदद से हम लोग उन इनऑडिबल साउंड्स को ऑडिबल बना सकते हैं. जैसे कि जो वॉच की टिक-टॉक साउंड्स होती हैं वो वॉच की मशीनरी से आ रही होती हैं. वो इतनी हल्की और छोटी आवाज़ होती है कि वो हमें नॉर्मली नहीं सुनाई दी जा सकती, लेकिन एक ट्यूब यूज़ होती है घड़ियों में जिसकी मदद से वो आवाज़ हमें सुनाई दी जाती है. इसी तरीके से स्टेथोस्कोप होता है. स्टेथोस्कोप एक इंस्ट्रूमेंट होता है जिसकी मदद से डॉक्टर्स आपकी हार्ट बीट सुनते हैं. वो स्टेथोस्कोप का एक पार्ट अपने कान में लगाते हैं जिसकी मदद से वो सुन रहे होते हैं, और दूसरा पार्ट जो होता है वो आपके चेस्ट के ऊपर रखते हैं जहाँ से आपकी हार्ट बीट की साउंड आ रही होती है, और ट्यूब की मदद से हार्ट बीट की साउंड उनके ईयर्स तक जाती है. नाउ वी विल स्टडी कि साउंड प्रोड्यूस कैसे हो रही होती है और साउंड ट्रैवल कैसे करती है. साउंड वाइब्रेशंस के ज़रिए प्रोड्यूस होती है. वाइब्रेशंस क्या होती हैं? वाइब्रेशन एक फास्ट किस्म की मूवमेंट होती है इन फॉरवर्ड एंड बैकवर्ड्स डायरेक्शन के. ऑब्जेक्ट एक ही जगह पे रह रहा होता है लेकिन उसकी रैपिड फास्ट मूवमेंट हो रही होती है फॉरवर्ड्स एंड बैकवर्ड. जैसे अगर आप रबर बैंड को स्ट्रेच करें, उसके ऊपर आप अपनी उंगली से हल्का सा प्लग करें तो वो आपको वाइब्रेट होता दिखेगा. तो इन वाइब्रेशंस के ज़रिए साउंड प्रोड्यूस होती है. इसकी एग्जांपल आप गिटार की ले लें. गिटार की जो स्ट्रिंग्स होती हैं उनको फिंगर से प्लग किया जाता है और वो वाइब्रेट करती हैं, और उनकी वाइब्रेशन से क्या होता है कि जो उस स्ट्रिंग के करीब एयर मॉलिक्यूल्स होते हैं वो एक दूसरे से पुश होकर करीब आ जाते हैं. इस करीब आ जाने को हम लोग कंप्रेशन कहते हैं. फिर वही एयर मॉलिक्यूल्स एक दूसरे से बाउंस बैक करके वापस दूर दूर होते जाते हैं, और इस प्रोसेस को हम लोग रेयरफैक्शन कहते हैं. अब जैसे जैसे एयर मॉलिक्यूल्स की कंप्रेशन और रेयरफैक्शन होती जाती है, ये आपस में पहले करीब आते हैं फिर दूर जाते हैं, तो इसके ज़रिए साउंड वेव्स ट्रैवल करती हैं और हर डायरेक्शन में स्प्रेड करती चली आती हैं. नाउ वी विल स्टडी कि साउंड ट्रैवल किस तरीके से करी होती है. साउंड को ट्रैवल करने के लिए मीडियम रिक्वायर्ड होता है. मीडियम रिक्वायर होने का मतलब है कि वो किसी मैटर के ज़रिए मूव करती है. जैसे कि एयर में मॉलिक्यूल्स मौजूद हैं, तो एयर के जो मॉलिक्यूल्स हैं वो वाइब्रेट करते हैं तो हमें आवाज़ आती है. जैसे अगर आप किसी को दूर से आवाज़ लगा रहे हैं तो उनकी आवाज़ अगर वो ट्रैवल कर पा रही है तो वो इसलिए ट्रैवल कर पा रही है क्योंकि एयर के मॉलिक्यूल्स वाइब्रेट कर रहे हैं. इसी तरह साउंड वाटर में भी ट्रैवल करती है, लिक्विड्स में. जैसे कि जो मरीन एनिमल्स होते हैं, फ़िशेस वगैरह होती हैं, वेल्स हैं, डॉल्फिन्स हैं, ये आपस में फ़िशेस कम्युनिकेट कर रही होती हैं, मैसेजेस सेंड कर रही होती हैं थ्रू डिफरेंट साउंड्स, जो इंसानों के लिए तो इनऑडिबल होती हैं लेकिन फ़िशेस और मरीन एनिमल्स के लिए ऑडिबल होती हैं. और जो लिक्विड्स होते हैं उसमें साउंड ज़्यादा
अच्छे से ट्रैवल करती हैं और उनकी जो एनर्जी होती है वो ज़्यादा लाउड होती है। जैसे अगर आप अपना सर पानी में डाल के और आप अंडर वाटर साउंड को प्रोड्यूस करें तो आपको ज़्यादा लाउड साउंड सुनाई देगी। इसी तरह सॉलिड ऑब्जेक्ट्स जो होते हैं उनसे भी साउंड ट्रैवल कर रही होती है। जैसे कि अगर आप क्लास में कभी बैठे हुए हों और आपने हेड डाउन किया हो और क्लास में जो आवाज़ें आ रही होती हैं तो यू विल हेयर के हेड डाउन करके आपको वो आवाज़ें ज़्यादा ज़ोर से सुनाई देंगी। तो वो क्यों ज़्यादा ज़ोर से सुनाई दे रही होती हैं? बिकॉज साउंड ट्रेवल्स बेटर थ्रू सॉलिड ऑब्जेक्ट्स। लेकिन अगर कहीं ना एयर प्रेजेंट हो, ना लिक्विड हो, ना कोई सॉलिड ऑब्जेक्ट प्रेजेंट हो तो वहाँ पर साउंड ट्रैवल नहीं कर सकती। जैसे कि मून पर वैक्यूम है, कोई भी चीज़ प्रेजेंट नहीं होती, खाली स्पेस होता है, तो वहाँ पर साउंड ट्रैवल नहीं कर सकती। और मून पे जो भी एस्ट्रोनॉट्स वगैरह जाते हैं तो वो रेडियो के ज़रिए बात करते हैं, इसीलिए क्योंकि साउंड वहाँ पर वैक्यूम में ट्रैवल नहीं कर सकती मून पर। सम सॉलिड ऑब्जेक्ट्स प्रोड्यूस बेटर साउंड देन अदर ऑब्जेक्ट्स। जैसे अगर आप मेटल का स्पून मारें तो उस किसी भी टेबल पे तो उससे बहुत ज़ोर की लाउड साउंड आती है। इसी तरीके से अगर आप प्लास्टिक का स्पून मारें तो उससे इतनी ज़्यादा लाउड साउंड नहीं आएगी। तो सम ऑब्जेक्ट्स प्रोड्यूस बेटर साउंड्स। जैसे स्टील है, वुड होती है, ग्लास होता है, इन सबसे ज़्यादा लाउड साउंड सुनाई देती हैं। और रबर है या कॉटन का मटेरियल है, पेपर है, इनसे ज़्यादा लाउड साउंड्स नहीं सुनाई देती। साउंड टेक्स टाइम टू ट्रैवल फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर। मतलब साउंड की एक स्पीड होती है। अगर आपने ऑब्ज़र्व किया हो तो जब बिजली जैसे कड़क रही होती है तो आपको पहले बिजली चमकती हुई नज़र आती है और उसके बाद आपको थंडर की आवाज़ सुनाई देती है। इसलिए क्योंकि स्पीड ऑफ लाइट इज़ मोर देन स्पीड ऑफ साउंड। साउंड की स्पीड अलग अलग मीडियम्स में अलग होती है। जैसे एयर पर जो स्पीड ऑफ साउंड है दैट इज़ 350 मीटर पर सेकेंड। के एयर में साउंड 350 मीटर्स ट्रैवल कर रहा होता है एक सेकेंड में। इसी तरीके से वुड पे में इसकी ट्रैवलिंग स्पीड है 3800 मीटर पर सेकेंड और वाटर में है 1500 मीटर पर सेकेंड। नाउ व्हाट इज़ एको? एको इज़ अ रिफ्लेक्टेड साउंड वेव। रिफ्लेक्टेड साउंड वेव होने का मतलब है कि साउंड एक हार्ड सरफेस से टकरा के आपको वापस सुनाई देगी। जैसे अगर आप किसी एम्प्टी रूम में बात करें तो आपको अपनी आवाज़ वापस सुनाई देती है। वो इसलिए सुनाई दे रही होती है बिकॉज एको प्रोड्यूस हो रहा होता है। ओके स्टूडेंट्स, हियर वी कंक्लूड आवर चैप्टर। आई होप आप सबको समझ आया हो। थैंक यू, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।